গতকাল সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির মনোনীত বিভিন্ন রাজ্যের যারা স্ক্রিনিং কমিটির জন্য দায়িত্বপ্রাপ্ত আমাদের ত্রিপুরা রাজ্যের স্ক্রিনিং কমিটির চেয়ারম্যান রানা কেপি সিংজি এবং দুজন সদস্য জয়বর্ধন সিং, আইভান ডিসোজা, এই তিন সদস্য বিশিষ্ট স্টিয়ারিং কমিটি দুজন আমাদের রাজ্যের স্ক্রিনিং কমিটির দায়িত্ব নিয়ে রাজ্যের সর্বস্তরের নেতা কর্মীদের কাছে যে আহ্বান প্রদেশ কংগ্রেসের পক্ষ থেকে রাখা হয়েছিল সেই মোতাবেক সন্ধে 5টা থেকে রাত 9টা এবং আজ সকাল 9টা থেকে 10 ঘটিকা অবধি ওনারা প্রদেশ কংগ্রেস কার্যালয়ে অবস্থান করে সকলের সঙ্গে মিলিত হয়েছেন, তাদের কথা শুনেছেন, বিভিন্ন আমাদের এই রাজ্যের দুটি লোকসভা আসনের প্রার্থী চয়নের ক্ষেত্রে মতামত গ্রহণ করেছেন। আজকে তারা রাজ্য ত্যাগ করে মণিপুরের উদ্দেশ্যে চলে গেছে। এই সময়কালের মধ্যে রাজ্যের বর্তমান অবস্থা, সংগঠনের বিভিন্ন দিক নিয়ে তারা আমাদের মার্গদর্শন করেছেন এবং আগামী দিন ইন্ডিয়া জোটকে শক্তিশালী করে এই রাজ্যে আসন্ন দুটি লোকসভা নির্বাচনে এই রাজ্যের দুটি আসনে আমরা যেন একটা ঐক্যবদ্ধ লড়াই করতে পারি, আমাদের এই দুটি আসনে বিজেপিকে হারিয়ে জয়লাভ করার জন্য যে পদক্ষেপগুলি গ্রহণ করা সেই সম্পর্কিত বিষয়ে তারা আমাদের পরামর্শ দিয়েছেন। সর্বভারতীয় কংগ্রেস কমিটির যিনি ইনচার্জ আমাদের রাজ্যের গিরিশ চোদাঙ্করজি, উনি গোয়াতে আছেন, স্ক্রিনিং কমিটির সঙ্গে ওনার যোগাযোগ সবসময় ছিল এবং আমাদের সেক্রেটারি ইনচার্জ জারিতা লাইটফ্লাংজি এই স্ক্রিনিং কমিটির সদস্যদের সাথে উনি এই রাজ্যের লোকসভা প্রার্থী চয়নে ওনার গুরুত্বপূর্ণ দায়িত্ব উনি পালন করেছেন। আমরা অত্যন্ত আনন্দিত, সর্বভারতীয় ক্ষেত্রে এই স্ক্রিনিং কমিটি আগে দিল্লিতে বসে রাজ্যের পিসিসি প্রধান এবং পরিষদীয় দলনেতা বা মুখ্যমন্ত্রী এদেরকে ডেকে নিয়ে সেখানে যে কাজটি সম্পন্ন করতেন, সর্বভারতীয় সভাপতি ওনার নির্দেশে এখন রাজ্যে রাজ্যে এসে সব স্তরের নেতা কর্মীদের সঙ্গে মিলিত হয়ে এই প্রার্থী চয়নের যে বিষয়টি, এতে কংগ্রেস কর্মীদের মধ্যে একটা ব্যাপক উৎসাহ অন্যান্য রাজ্যে যেমন দেখা দিয়েছে আমাদের রাজ্যেও এটা পরিলক্ষিত হয়েছে। আমরা তাদেরকে ধন্যবাদ জ্ঞাপন করি, সাথে সাথে এই রাজ্যে নিরপেক্ষ এবং যোগ্যতা সম্পন্ন প্রার্থী নির্বাচনের ক্ষেত্রেও একটা স্বচ্ছতা রেখে
কাজ করে ওনারা আনন্দ বোধ করেছেন এবং এখান থেকে ফিরে যাওয়ার পর দিল্লিতে আবার রাজ্যের সমস্ত রিপোর্ট পেশ করে তার উপর ফাইনাল স্ক্রিনিংয়ের মিটিং এটা সম্পন্ন হবে। এটা অবগতির জন্য আমরা জানাচ্ছি। আর এই সম্পর্কিত বিষয়গুলি নিয়ে আমাদের মধ্যে আমাদের যে সেক্রেটারি ইনচার্জ মহোদয় আছেন উনি আপনাদের সামনে বক্তব্য তুলে ধরবেন। মঞ্চ পে আসীন আমাদের প্রদেশ অধ্যক্ষ আশীষ শাহজি, প্রবীরজি और प्रेस के सभी साथी को बहुत बहुत धन्यवाद आज यहाँ पे उपस्थित होने के लिए। सबसे पहले मैं आप सबको अवगत कराना चाहूँगी कि जैसे हमारे प्रदेश अध्यक्ष जी ने आपको ये इन्फॉर्मेशन दी है कि कल हमारे बीच में हमारे स्क्रीनिंग कमेटी के चेयरमैन KPS राणा जी और आइवन डिसूजा जी यहाँ पे उपस्थित थे। कल शाम को 5 बजे से 9 बजे तक जितने भी कार्यकर्ता थे या फिर जितने भी लोग थे जिनके आकांक्षाएं थी कि कभी वो लोकसभा के लिए लड़ेंगे वो लोग सबके साथ उन्होंने मीटिंग करी है। और जो लोग कल नहीं आ पाए उनके लिए आज सवेरे फिर 9 से 10 बजे टाइमिंग रखा गया और कुछ लोग बेशक आज सवेरे आए और उनसे मिलकर गए हैं। ये पहली बार हुआ है जब PCC के द्वारा एक ओपन सर्कुलर सर्कुलेट किया गया है जहाँ पे हर एक कार्यकर्ता आकर अपनी मन की बात कर सकते हैं। ऐसे नहीं कि हम सिर्फ अपनी मन की बात करते हैं और दूसरों की मन की बात नहीं सुनते। तो इस बार सबकी मन की बात सुनी गई और स्क्रीनिंग कमेटी ने ये निर्णय लिया कि सब लोग अपना जो आकांक्षाएँ हैं वो लिखित में पेश करेंगे और फिर ये सब रिपोर्ट एक साथ एक डॉकेट बनकर दिल्ली जाएगी। तो ये सब रिपोर्ट्स हमारे जो स्क्रीनिंग चेयरमैन और आइवन डिसूजा जी हैं जो मेंबर हैं उन लोगों ने ये सब डॉक्यूमेंट्स इकट्ठा किया है और वो लेके गए हैं। इसके बाद कुछ दिन बाद दिल्ली में स्क्रीनिंग कमेटी की फिर मीटिंग होगी, फिर CEC बैठेगी, सेंट्रल इलेक्शन कमेटी, फिर उसके बाद फाइनली इंडिया अलायंस के तहत जैसे और किस तरीके से हम आगे बढ़ेंगे उसके तहत फिर हम कैंडिडेट का नाम अनाउंस करेंगे। और इस बार हमने ये चाहा कि ये पूरा प्रोसेस डेमोक्रेटिक प्रोसेस में हो, हर एक को बोलने का हक मिले। तो यही था हम लोगों का स्क्रीनिंग प्रोसेस का। इसके बारे में आपको अगर कोई प्रश्न पूछना है तो आप पूछ सकते हो। हाँ जी, CPM के साथ क्या अलायंस की बात? देखिए, CPM ज़रूर हमारे इंडिया अलायंस में है। हमारे जो शेष नेतृत्व है दिल्ली में वो लोग बात कर रहे हैं। जैसे कि आप सबको पता है हम सब ने असेंबली चुनाव भी एक साथ एकजुट होकर लड़े थे, तो आने वाले दिनों में भी शेष नेतृत्व ये आदेश देंगे हमें किस तरीके से आगे बढ़ना है। और मैं आशा करती हूँ कि एकजुट होकर हम BJP के खिलाफ एक सशक्त लड़ाई लड़ सकते हैं और त्रिपुरा के लोगों के हकों के लिए लड़ सकते हैं। स्क्रीनिंग कमेटी के साथ शाम को 5 बजे मीटिंग शुरू हुई थी तो रात को 8:30-9 बजे तक मीटिंग चली है। तो कुछ लोग ग्रुप्स में थे, कुछ सिंगल थे, कुछ दो दो लोग थे, तो काफ़ी लोग मतलब पूरा PCC भरा हुआ था। तो काफ़ी लोग, मैं अंदाजे से मैं आपको बोल सकती हूँ कि करीबन 200 जन तो कल मिले हैं और आज सवेरे करीबन 5 से 10 जन मिले हैं जो लोग नहीं आ पाए। एक और बात से मैं आप सबको अवगत कराना चाहूँगी कि प्रदेश के सब वरिष्ठ नेतागण के साथ भी डिस्कशन किया गया है, चाहे वो प्रदेश अध्यक्ष हो, चाहे वो हमारे CWC मेंबर हो सुदीप रॉय बर्मन, चाहे वो गोपाल रॉय जी हो हमारे माननीय विधायक, बिरजीत दा के साथ भी बात हुई है। बिरजीत दा कोयला शहर में है तो वो बोल रहे थे कि आ जाएंगे सवेरे पर वो आ नहीं पाए, पर फोन पे उनकी वार्तालाप हो चुकी थी हमारे चेयरमैन के साथ। तो सभी वरिष्ठ नेतागणों को साथ में लेकर ये स्क्रीनिंग कमेटी मीटिंग आगे बढ़ाया है। आप बोल रहे हैं कि गठबंधन है इंडिया अलायंस है, फिर अलग से स्क्रीनिंग हो रहा है कांग्रेस का जो चुनाव लड़ेगा, तो ये बिना देखिए जब तक
फाइनल डिसीशन नहीं होता है। हर एक पार्टी को ये हक है कि वो चयन करे। इंटरनल सिलेक्शन होता ही है, चाहे वो कम्युनिस्ट में हो, चाहे वो बीजेपी में हो, चाहे वो कांग्रेस पार्टी में हो, हर एक पार्टी का एक वर्किंग प्रोसेस होता है। तो इंटरनल सिलेक्शन जो है, हम लोग ये नहीं चाहते कि लास्ट मोमेंट में बोले कि हाँ जी आप लोग ये सीट में कॉन्टेस्ट करोगे तो तुरंत आप प्रत्याशी दे दो। हमें पहले से प्रिपेयर होना चाहिए, पहले से हम लोग एडवांस से हम लोग जो सिलेक्शन प्रोसेस है वो कंप्लीट करके रखते हैं। कुछ नाम वगैरह आया क्या? बहुत सारे नाम आए तो अभी सब लिखित में गया है दिल्ली में, तो दिल्ली में शॉर्ट लिस्टिंग होगा, फिर उसकी डॉकेट बनेगी, फिर वो सीईसी में जाएगी, उसके बाद ही पता चलेगा कि फाइनल तीन या चार नाम जो शॉर्ट लिस्ट हुए हैं उसके बाद ही पता चलेगा। एज अ मैटर ऑफ फैक्ट मैं सेक्रेटरी इंचार्ज हूँ, हमें भी पता नहीं है कि स्क्रीनिंग कमेटी कौन से नाम लेके गए, क्योंकि जो लोग उनसे मिले हैं सबने अपने अपनी लिखित में अपनी जाहिर की है अपनी इच्छाएं। आने वाले चुनाव को लेके कांग्रेस कितना तैयार? कांग्रेस हमेशा तैयार थी, है और रहेगी। चाहे आप कुछ भी चुनौती हमारे आगे डालिए, हम पीछे हटने वाले नहीं है, और हम बिल्कुल डट के राहुल जी के साथ हो, हमारे प्रदेश अध्यक्ष के साथ हो, त्रिपुरा के लोगों के साथ हो, या फिर पूरे भारतवर्ष के लोगों के साथ हो, हम कंधे से कंधे मिलाकर आगे लड़ाई लड़ेंगे और लोगों के हकों के लिए लड़ेंगे। सो कांग्रेस बिल्कुल तैयार है। देखिए मैं आपको एक बात बता दूं, हर एक चीज का एक प्लान होता है, ठीक है। ये बात नहीं है कि त्रिपुरा के साथ सौतेला व्यवहार किया जा रहा है या फिर त्रिपुरा को छोटा करके जैसे आप बोल रहे हो कि देखा जा रहा है। मैं आपको क्लियरली बता देती हूँ, प्रियंका जी का आने का पूरा प्रोग्राम बन गया था, पर जैसे कि हमारी पूर्व अध्यक्षा सोनिया जी, उनकी तबीयत सही नहीं थी, तो इसलिए प्रियंका जी का टूर डिफर किया गया है। और श्री राहुल जी ने प्रॉमिस किया है कि वो दो दिन त्रिपुरा में देंगे, चाहे वो चुनाव से पहले ही हो। तो राहुल गांधी जी भी आएंगे और प्रियंका जी भी आएंगे, और हम त्रिपुरा के लोगों को हताश नहीं होने देंगे, क्योंकि पूरे नॉर्थ ईस्ट में त्रिपुरा ही एकमात्र स्टेट है जहां पे सबसे ज़्यादा लड़ाई एकजुट होकर कांग्रेस लड़ती है। तो हमारे जितने भी कार्यकर्ता हैं उन सबको बोलना चाहती हूँ कि निराश ना होइए, राहुल जी और प्रियंका जी जल्द आ रहे हैं। वही मैंने बोला ना कि सोनिया जी की तबीयत ठीक नहीं थी, तो इसलिए वो पोस्टपोन किया गया है। तो मोस्ट प्रोबेबली जो डेट्स होंगे वो अभी अनाउंस जब भी फाइनल होगा वो हम लोग आपको अवगत करा देंगे। कांग्रेस क्षमतासीन होले এই জাত জনগণনা এটা কমপ্লিট করবে এবং সেই কাস্ট সেন্সাস বেসিস যে জাতের সংরক্ষণ যতটা প্রয়োজন, বর্তমানে 50% এটা সিলিং হচ্ছে, এবার জনগণনার মাধ্যমে বিভিন্ন জাতিগোষ্ঠীর আদিবাসী, দলিত, পশ্চাৎপদ এই জাতিগোষ্ঠীর মানুষের জন্য তার জনসংখ্যার ভিত্তিতে যে সংরক্ষণের প্রয়োজন, যতটা পার্সেন্টেজ সংরক্ষণ প্রয়োজন সেটাকে উনি প্রতিশ্রুতি আকারে ভারতবর্ষের জনগণের কাছে রেখেছেন যে এ 50% সিলিংয়ের মধ্যে এটা সীমাবদ্ধ থাকবে না, এটা প্রয়োজনে বর্ধিত হবে। ভারতবর্ষের কয়েকটা রাজ্যে আমরা দেখেছি যে 50% সিলিংয়ের উপরেও সেখানে এই জাতিগোষ্ঠী সংরক্ষণ সেখানে করা হয়েছে। সারা দেশব্যাপী এটা প্রচলন করার জন্য প্রয়োজনে
50 শতাংশের উপরে এটা আইন করে এই সংরক্ষণ প্রয়োগ করা হবে। এটাই ছিল রাহুল গান্ধীর বক্তব্য এবং এই বক্তব্যটা এটা খুব পরিষ্কার যে কাস্ট সেন্সাসের বেসিসে যে জনসংখ্যার শতাংশের হিসাবে উঠে আসবে সেই শতাংশ নিরূপণ করে এটা 50 শতাংশের বেশি যখন এই জনগণনার ফলশ্রুতিতে বেরিয়ে আসবে তখন সেখানে সেটাকে সংরক্ষিত করা হবে। ওই 50 শতাংশের যে সিলিং এই সিলিংটা উনি রাখবেন না, এটাই হলো ওনার মূল বক্তব্যের প্রতিপাদ্য। এটাই আপনাদের মাধ্যমে আমরা এই রাজ্যের মানুষের কাছে তুলে ধরতে চাইছিলাম। ধন্যবাদ। দেখুন, আমাদের সেক্রেটারি ম্যাডাম পরিষ্কার করে বলেছে যে ইন্ডিয়া জোটের বিষয়টা সেটেলড হবে উচ্চ পর্যায়ে, দ্যাট ইজ আমাদের দলের হাইয়েস্ট লেভেলে। সেখানে কার সঙ্গে কীভাবে জোট হবে এবং আপনারা দেখতে পাচ্ছেন আলোচনা যে পর্যায়ে হচ্ছে, এটা ডেফিনেটলি স্টেট থেকে এটা আমাদের ন্যাশনাল লেভেলেই সেটেলমেন্টের বিষয়টা নির্ভর করছে। তো আমরা বিশ্বাস করি, হ্যাঁ, সিট শেয়ারিংটা এটা জাতীয় স্তরেই নির্ধারিত হবে। তবে আমাদের রাজ্যে আমরা কংগ্রেস দলের পক্ষ থেকে সর্বতোভাবে বিজেপিকে হারানোর জন্য বিজেপির এই নির্বাচনে পরাজয়কে নিশ্চিত করার জন্য আমরা আমাদের ইন্ডিয়া জোটকে শক্তিশালী করার সমস্ত রকমের প্রচেষ্টা আমরা গ্রহণ করব। দ্বিতীয় প্রশ্ন হলো, প্রদেশ কংগ্রেসের সভাপতি পরিবর্তন বিজেপি সিনহাকে কংগ্রেসের মিটিং এ দেখা যায়, দ্বিতীয়ত এক এক থাকে উনি কল্যাণ আছেন বা তিনি ত্রিপুরা রাজ্যে, মূল বিষয়টা কি আসলে বিজেপি বাবু কি কংগ্রেসের মিটিং থেকে সরে যাচ্ছেন বা বিজেপি বাবুর সঙ্গে যে সরকার ছিল এসেছে উনিও কতদিন পর্যন্ত বিষয়টা কি আসলে মেনু সংগঠনের কাজে যারা সংগঠনের দায়িত্বপ্রাপ্ত তারা প্রতিনিয়ত কাজ করে যাচ্ছে। একজন বিধায়ক হিসাবে বা প্রাক্তন সভাপতি হিসাবে আমরা ওনার যে সহযোগিতা এটা আমরা বরাবর পাচ্ছি। অতএব আমাদের মধ্যে কোথাও কোনো ডিফারেন্স ওপিনিয়নও নেই, দলের কাজে কারোর কোনো রকম সহায়তার আমরা সহযোগিতার অভাব অনুভব করিনি। কংগ্রেস দল অনেক বেশি শক্তি অর্জন করতে সক্ষম হচ্ছে এবং সংঘবদ্ধভাবেই আমরা লড়াই করছি। आपको एक और बात, सिंस आपने ये क्वेश्चन पूछा है, मेरा सौभाग्य रहा है कि मैं बिरजीत दा के साथ भी मुझे काम करने का मौका मिला और अभी आशीष दा के साथ भी काम करने का मौका मिला। शायद आप लोग उपस्थित नहीं थे जब गिरीश चोदांकर जी आए थे यहाँ पे, उनकी फर्स्ट विजिट में यहाँ पे पीईसी मीटिंग हुई थी और उसके बाद दो मीटिंग्स हुई हैं। दोनों मीटिंग में बिरजीत दा उपस्थित थे और फिर उसके बाद जो भी डिस्कशन हुआ इंचार्ज के साथ बैठ के वो भी उपस्थित थे मीटिंग में और हर एक कार्यक्रम के बारे में उनको बताया जाता है। पर एक विधायक होने के तहत उनका एक रिस्पॉन्सिबिलिटी होता है अपनी एरिया के लिए और वो पूरी तरीके से निभा रहे हैं और जब भी कोई कार्यक्रम होता है वो कोशिश करते हैं आने के लिए। जैसे मेरी कल जैसे मैं लैंड करी यहाँ पे तो मैंने उनको फ़ोन किया तो उन्होंने बोला वो कोशिश करेंगे पर वो आ नहीं पाए, तो इसलिए आज सवेरे भी टाइम रखा गया था पर वो पहुँच नहीं पाए, तो फिर उनका वार्तालाप फ़ोन पे हो गया था स्क्रीनिंग कमेटी के साथ।